बावीस जानेवारीच्या जा ऐतिहासिक सोहळ्यासाठी अयोध्येसह अवघा देश सज्ज झालाय घंटा आली आहे तर लाकूड राज्यांमधून राम मंदिरासाठी काही ना काही आलंय पण आता सर्वाधिक चर्चा आहे ती श्रीकृष्ण नगरी वृंदावन मधून रामासाठी आलेल्या खास गिफ्टची इथे श्रीकृष्णातर्फे रामलल्लासाठी चांदीची बासरी चांदीचा शंख दागिने अर्थ त्याज्य बरोबर सुगद्य अत्तर पाठोड़ा ताले। तो के लिए और समस्त रोशनामियों के लिए बले हर्ष का विषय है कि भगवान राम अपने निच मंदिर में बहुत वर्षों बाद बैठने वाले हैं। बड़ा उल्लास है ब्रजबासियों में इसी उपलक्ष में माँ के भारी मंदिर की तरफ से भगवान राम जी के लिए शंख जिस शंख 22 से बाईस तारीख को राम जी की आरती होगी और बांसुरी और ठाकुर जी को हार और ठाकुर जी को केसर और इत्र भेंट किया जा रहा है इसी सामग्री से ठाकुर जी की सेवा होगी और बांसुरी का जो बड़ी महत्वता इसलिए भी है क्योंकि तो जब तुलसीदास जी वृंदावन जब आए थे उन्होंने कहा था कि तुलसी मस्तक जब नवे जब धनुष बाण लिए हाथ तो भगवान कृष्ण ने उनको राम स्वरूप में ही दर्शन दिए थे तो ब्रजवासियों का भी यही भाव है कि जब हम भगवान राम के दर्शन करने जाएं तो ठाकुर श्री राम जी के हाथों में बांसुरी के दर्शन करें तो भगवान राम में और कृष्ण में कोई भेद नहीं है अयोध्या और वृंदावन एक ही स्वरूप है इसी रूप में सारे लोग दर्शन करना चाहते हैं तो भगवान राम और कृष्ण की प्रेरणा ही है ब्रजवासियों का प्रेम है जिसकी वजह से ये भाव आया ठाकुर में कोई भेद नहीं है और भी समय समय पर जितने उत्सव त्यौहार होते हैं तो यहाँ से कभी होली के रंग जाते हैं कभी कुछ है, सामग्रियाँ जाती रहती हैं तो वहाँ के जो पुजारी हैं सत्येंद्र दास जी उनसे बात हुई थी उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि बाकी बिहारी मंदिर की तरफ से ये सामग्री आए तो हमें बहुत अच्छा लगेगा जानेवारी रोजी ही भेट अयोध्येला रवाना होणार आहे त्यामुळे राम आणि कृष्णाची भेटच या रूपाने होणार असल्याचं तिथले भाविक मानत आहेत तुम्हाला व्हिडिओ कसा वाटला आमच्यापर्यंत अवश्य पोहोचवा आणि पाहत रहा लोकमत